हेलो एवरीवन। तो आज मैंने एक कमेंट पिक किया है जिसमें कहा था केशा की ड्राइंग बनाने के लिए। तो केशा को बैड एंजल कहा जाता है अकॉर्डिंग टू ग्रीन गोल्ड एनिमेशन, जो कि लोगों को बुरे काम करने में हेल्प करता है। तो आज की इस ड्राइंग में हम इसी की ड्राइंग बनाने वाले हैं। सो लेट्स स्टार्ट द ड्राइंग। अब इसके बेसिक स्ट्रक्चर के लिए आपको इसके हेड को स्टार्टिंग से इस तरह से रखना है। ये एक जिन की तरह होता है। अब फेस को आप धीरे धीरे आगे बढ़ाइए। यहाँ पर आपको आईज को बनाना है। एंड देन कोसेंट्रिक सर्कल से आपको इसे कवर करना है। इसे ज्वाइन कीजिए। नोज पर कुछ इस तरह का हम यहाँ पर धब्बा बनाएंगे और एक बड़ी सी नोज। यहाँ से आपको गॉब्लिन्स की तरह इसके ईयर को बनाना है एंड यहीं पर इयरिंग्स भी। और हाँ, इसी तरह आपके पास कोई भी अगर ड्राइंग का सजेशन हो तो आप कमेंट्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर हमने दोनों ईयर्स को कंप्लीट कर लिया है। अब आपको इसकी एक क्रीपी सी स्माइल बनानी है। इसके फेस को आगे बढ़ाकर हम इसकी क्रीपी सी स्माइल बनाएंगे। यहीं से इसके माउथ के अंदर आपको इसके टीथ भी बना देने हैं। और जो बाकी का पार्ट यानी कि इसके माउथ का अंदर का पार्ट बचेगा उसे आप मार्कर से ही कलर कर दीजिए। फिर आपको इसकी बियर्ड को बनाना है। जिस तरह हमने सिर के ऊपर इस तरह से चोटी बनाई, बियर्ड को भी आप बिल्कुल इसी तरह से बनाइए। फुल फेस हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से आप इसकी नेक को निकालिए। एंड इसकी दोनों आर्म की पोजीशन को आपको बिल्कुल एक तरह से बनाना है, बिल्कुल सिमिलर। तो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो हम यहाँ पर हैंड के लिए एक स्पेस छोड़ेंगे और यहाँ से इसके हैंड को बनाएंगे। इसकी फिंगर्स का और इसके थंब का आपको बहुत ही ध्यान रखना है, बहुत ही ध्यान से आपको इसे बनाना है। एंड फिर आपको बैंगल बना देना है। हमने यहाँ पर स्पेस इसीलिए छोड़ा था। इन द सिमिलर वे आप इसकी सेकंड आर्म को भी बना दीजिए। हैंड में डिफरेंस नहीं आना चाहिए, इसलिए आप कोशिश करें कि दोनों हैंड्स को बिल्कुल सिमिलर बनाएं। आर्म कंप्लीट कर लेने के बाद अब आपको इसकी बाकी की बची बॉडी बनानी है।
और इसकी एक बहुत ही बड़ी बैली होती है। इसका स्टमक बहुत बड़ा होता है। तो इस तरह से आप उसे बनाएं और इसके वेस्ट से नीचे तक की बॉडी एक जिन की तरह होगी। यानी कि एक सोल के वेस्ट से नीचे के पार्ट की तरह। एंड कर्व लाइन से इसे आगे ले जाते हुए आपको इसे कंप्लीट करना है। जिस तरह से सोल का पार्ट होता है वेस्ट से नीचे तक का, बिल्कुल उसी तरह से। तो आपने इसे ज्वाइन कर लिया एंड हमने इस ड्राइंग की आउटलाइन को पूरा कंप्लीट कर लिया है। इससे हेड से लेके और इसके लास्ट बॉडी तक आपको इस तरह से इसे बनाना है। एंड आफ्टर फिलिंग द कलर ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अगर आपको कलर वाली वीडियो देखनी है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से उसे देख लीजिएगा। और आपको ड्राइंग कैसी लगी आप कमेंट्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। पसंद आए तो इसे लाइक करें। ऐसी ड्राइंग के इंटरेस्टिंग आइडियाज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और कोई भी ड्राइंग का सजेशन है वो भी आप कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग।